अगर आप खांसी से परेशान हैं और खांसी बिल्कुल ही ठीक नहीं हो रही है तो मैं आपके लिए एक घरेलू नुस्खा लेकर आई हूँ। आपको क्या करना है, मुलट्ठी पाउडर का यूज करना है। ये वाला मुलट्ठी पाउडर मैं यूज कर रही हूँ, आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हो। आपको क्या करना है, आधा गिलास पानी लेना है, वो भी गर्म पानी लेना है। जितनी मैंने क्वांटिटी रखी है उतना ही लेना है आपको। और आधी चम्मच आपको क्या करना है, मुलट्ठी पाउडर लेना है। मैं आपको क्वांटिटी दिखा देती हूँ, इतना सा लेना है। इतना भी ले सकते हो, इससे भी ज्यादा भी ले सकते हो, कोई नुकसान नहीं करेगा। ये बच्चों को भी दे सकते हो और बड़े भी ले सकते हो। आप इसका यूज करोगे तो 2 दिन में कितनी भी जबरदस्त खांसी हुई हो आपकी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। ये घरेलू नुस्खा है, कोई भी नुकसान नहीं करेगा। ये मुलट्ठी पाउडर आप किसी भी एज ग्रुप को दे सकते हो, पर याद रखना है आपको उसके बाद में गर्म पानी पीना है।